आज हम घूमने आए रेलवे स्टेशन का आसपास के नज़ारा आप देख सकते हैं। और ये मानसी ढाला है। मानसी ढाला करीब ही बगल में सरा हुआ रेल पॉइंट है, जो कि वहाँ पे हम हैं अभी इस वक्त हैं। चलिए आगे आप लोग को दिखाते हैं। आगे हम देखें क्या मानस फॉर्म पर लगी हुई है एक न्यू रेलगाड़ी की इंजन, जो कि देखने में बेहद ही खूबसूरत लगता है। आप लोग भी देख सकते हैं। और इस रेलगाड़ी हमको लगता है रेलगाड़ी का इंजन न्यू ही लॉन्च किया गया है। और इसमें एक इंजन में ही 4 इंजन को जोड़ा गया है, जो कि